हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल किचन ऑफ शिवांगी। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ ऐसी रेसिपी। ये रेसिपी जो है ये काढ़े की रेसिपी है, जो कि आपको कोल्ड कफ या थ्रोट इन्फेक्शन हो रहा है, किसी भी तरीके का बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शन, उसमें ये काफ़ी हेल्प करेगा। और जैसे कि अभी जो कोविड की सिचुएशन बनी हुई है, इसमें भी कोल्ड और कफ के जो सिम्टम्स होते हैं, तो उसमें भी ये काफ़ी आपको रिलीफ देगा। तो हम स्टार्ट करते हैं काढ़े की रेसिपी को बनाना। ओके, तो जैसे कि आप इंग्रेडिएंट्स देख रहे हैं, यहाँ मैंने लौंग लिया हुआ है, दालचीनी ली हुई है थोड़ा सा, और ये पिसा हुआ जो सौंठ है, सूखा अदरक का पाउडर भी बोल सकते हैं इसको, वो लिया हुआ है। काली मिर्च ली हुई है थोड़ी सी, और ये जो है ये मुलैठी है, ये गुड़ है, और ये तुलसी के कुछ पत्ते हैं। आप देख रहे हैं जैसा कि ये आपको थोड़ा ब्लैक कलर में पत्ते दिख रहे हैं, ये जो ब्लैक लीव्स हैं, क्योंकि ये जो तुलसी मेरे घर पर लगी हुई है ये श्यामा तुलसी बोलते हैं। तुलसी जो दो टाइप की होती है, रामा या श्यामा, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आप कोई भी तुलसी का जो लीफ है वो यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैंने ये यूज़ किया हुआ है। तो हम स्टार्ट करते हैं किस तरीके से हमको इसका मिक्सचर रेडी करना है। इसको क्या है, आप बना करके स्टोर करके भी रख सकते हैं। कई बार क्या होता है कि हम लोग लौंग डाल दिया या इस तरीके का कुछ भी एक दो चीज़ें डाल के बना लिया, वो हमारे लिए इतना कंफर्ट नहीं रहता है। इस तरीके से अगर हम मिक्सचर रेडी करके रख लेते हैं, तो कभी भी हमको इस तरीके की कोल्ड या कफ की प्रॉब्लम होती है तो हम एट ए टाइम बना सकते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैं जार में ये लौंग जो है ये डाल रही हूँ, ये काली मिर्च आप देख रहे हैं, दालचीनी, और ये सौंठ। ये जो 4 इंग्रेडिएंट्स हैं, इनको हम डाल करके इसका मिक्सचर जो है वो पीस कर रेडी कर लेंगे। बाकी के इंग्रेडिएंट्स को किस तरीके से यूज़ करना है वो भी मैं आपसे बताती हूँ। आप ये मिक्सचर जो है देख सकते हैं रेडी हो गया है। ये देखिए काफ़ी अच्छे से बारीक हो गया है। तो इस तरीके से ये काढ़े का जो मिक्सचर है वो रेडी हो गया है। अब मैं इसको, मेरे पास एक कांच का जार है या आप प्लास्टिक जार भी यूज़ कर सकते हैं, उसमें रख करके स्टोर भी कर सकते हैं, ठीक है ना। और ये ख़राब नहीं होता है, काफ़ी दिनों तक आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो मैं इस तरीके से इसमें इसको रख लेती हूँ। तो इस तरीके से मैंने इसको जार में जो है रख लिया है। अब कैसे काढ़े को हम तैयार करेंगे वो देखते हैं। तो यहाँ मैं गैस पर भगोनी मैंने चढ़ा दी है, और मैंने 2 कप मेज़र करके जो है पानी लिया हुआ है, इसको हम इसमें डाल देंगे। तो मैंने इसमें भगोनी में 2 कप पानी जो है वो डाल दिया है, और मैं जो है 1 कप काढ़े का जो काढ़ा है उसको तैयार कर रही हूँ। उसके लिए मैंने 2 कप पानी डाला हुआ है, और आप देख सकते हैं ये हाफ स्पून हमको सिर्फ ये डालना है काढ़े का मिक्सचर। हाफ से कम ही रखिएगा, क्योंकि हम जो है 1 कप बना रहे हैं इसलिए। ओके, तो इस तरीके से मैंने काढ़े का मिक्सचर डाल दिया है, और इसमें जो ये तुलसी के पत्ते हैं वो मैं डाल रही हूँ, और मुलैठी जो है इसको मैंने इस तरीके का, ये पूरा एक टुकड़ा था और इसको मैंने 4 पार्ट में डिवाइड कर लिया है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, दिखाई दे रहा है। तो ये एक टुकड़ा जो है मैं इसमें डाल देती हूँ, और थोड़ा सा हम इसमें गुड़ भी यूज़ करेंगे, क्योंकि जैसे हम बच्चों को दे सकते हैं। मेरा बेटा जो है वो छोटा है, 4 साल का, तो मैं उसको भी ये काढ़ा देती हूँ। जैसे उसको अभी जुकाम वगैरह जब भी होता है, तो थोड़ा सा हम गुड़ डाल देंगे, तो ये हमको तेज़, काफ़ी तीखा नहीं लगेगा, और बच्चे भी इसको ईज़िली ले सकते हैं। तो इसको मैं बॉईल होने देती हूँ।
जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, हमारा जो काढ़ा है वो बॉयल हो गया है। जो भी इंग्रेडिएंट्स हमने इसमें डाले थे उनका सभी का एक्सट्रैक्ट जो है इसमें आ चुका है। अब मैं इस काढ़े को छान लेती हूँ। तो इसको मैं जो है छान लेती हूँ। जैसा मैंने आपको बताया था कि 2 कप हमने पानी डाला है और ये लगभग 1.5 कप रह गया है, 1 कप। तो ये काढ़ा जो है हमारा रेडी हो गया है। और इस काढ़े को आप गुनगुना गुनगुना ही लेंगे तो आपके अगर जो भी इन्फेक्शन गले में हुआ है तो उसकी सिकाई भी हो जाएगी गले की। और किसी भी बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शन में आपको ये बहुत हेल्प करेगा कोल्ड कफ में। तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। छोटे बच्चों के लिए भी ये आप यूज़ कर सकते हैं, दे सकते हैं उन्हें, क्योंकि इसमें हमने थोड़ा गुड़ भी ऐड किया है जिससे उनको इसका टेस्ट जो है अच्छा ही लगेगा और वो अच्छे तरीके से इसको ले सकते हैं। तो इसीलिए इसी तरीके के और वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।